ओके। सो यहाँ दर्द रहता होगा जी। सिटिंग जॉब की वजह से का जो पोस्चर है, मांसपेशियां टाइट होने की वजह से फिर से लॉक हो रहा है। इसको करेक्ट करेंगे। शरीर को ढीला छोड़ेंगे फॉर थोरेसिक एडजस्टमेंट। थोड़ा सा आगे जाएंगे। शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ना है। दोनों हाथों को सिर के पीछे रखें। ब्लॉक करेंगे। लंबा सांस लेंगे। थोड़ा सा ढीला छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे, ढीला छोड़ेंगे।